हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका फिर आपके साथ कहानियाँ, किस्से और कविताएं सुनाती हूँ। आज सुने एक छोटी सी कहानी। एक बार एक चिड़िया ने परमात्मा से शिकायत की कि मैंने इतनी मुश्किलों से अपना घोंसला बनाया और आपने तूफान को भेजकर उसे उजुड़वा दिया। ऊपर से आवाज आई, तेरे घोंसले में सांप घुस गया था और जो तुझे खाने वाला था, और इसीलिए मैंने तूफान को भेजा ताकि तू उड़ सके और तुम्हारा जीवन सुरक्षित रहे। दोस्तों, बहुत बार परमात्मा हमारी बहुत सारी तकलीफों को अपने हिसाब से ही दूर कर देता है और हमें पता भी नहीं चलता। और अगर कभी लगे कि हमारे पास कष्ट ज़्यादा है, तकलीफें, परेशानियां, दुख बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, तो उस ईश्वर पर विश्वास रखना कि वो उसका समाधान भी करेंगे। सही कहा ना? बाय बाय एंड टेक केयर।